लगता है भाभी जी को भी खांसी है, साथ में बिट्टू को भी। अच्छा, अंकल आंटी को भी। मुझे तो लगता है पूरे मोहल्ले को ही खांसी है। नहीं नहीं, बस मुझे ही है। तो फिर ये कफ सिरप का फैमिली पैक क्यों? ये लो, झंडू कफ सिरप का स्मार्ट पैक, वो भी सिर्फ 5 रुपए में। 10 में से 9 पे सरदार रहा है। गया बॉटल का जमाना।